एसी हो चुका है स्टार्ट, फिर भी ज़रा भी कोई साउंड नहीं है। ये देखो, ब्रेस करता हूँ। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो वीडियो का टाइटल और थंबनेल पढ़ के आपको पता ही चला होगा आज की जो ये वीडियो है ये किस टॉपिक के ऊपर है। तो फ्रेंड्स, ये मेरा i20 है, पेट्रोल मॉडल है। इसमें एक एबनॉर्मल नॉइज़ आ रहा है, एक इरिटेटिंग नॉइज़ आ रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ क्या नॉइज़ है वो। देखो, मैं कार को करता हूँ स्टार्ट। ये देखो, जो नॉइज़ है वो सुन लेना प्रॉपरली। ये देखो, तो फ्रेंड्स आपने ये नॉइज़ सुन लिया। आपको पता होगा पेट्रोल कोई भी कार होती है उसका नॉइज़ कैसे साइलेंट होता है। मेरा ये जो कार का जो इंजन है वो VT इंजन है, इसका भी साउंड जो है एकदम साइलेंट ही है। बट सडनली ये कुछ आवाज़ आ रहा है, तो ये आवाज़ को रेक्टिफाई करने के लिए मैं जा रहा हूँ, क्योंकि शायद कुछ तो बेरिंग गया होगा इंजन विंजन में। जगह कोई इशू मुझे नहीं लग रहा है, पता नहीं लेकिन एग्जैक्टली प्रॉब्लम क्या है। तो ये देखो, बाहर जो बारिश है वो भी काफ़ी हो रही है। चलिए फिर सीधा चलते हैं शॉप पे। तो फ्रेंड्स, मैं गैरेज पे आ चुका हूँ और जो मेरा फ्रेंड है वो अभी प्रॉपरली चेक कर रहा है कि क्या नॉइज़ है। बाहर काफ़ी बारिश हो रही है, ये देखो, इसकी वजह से जो नॉइज़ है वो फाइंड आउट नहीं हो रहा है, बट फिर भी वो चेक कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अभी ये प्रॉपरली चेक कर रहे हैं। कोई तो इन्होंने बोला कि कोई तो बेरिंग का नॉइज़ है ये। इसमें टोटल 3 बेरिंग है, कंप्रेसर, वाटर पम्प और अल्टरनेटर का। तो वो फाइंड आउट करें कि कौन सा बेरिंग है। इसके लिए उन्होंने देखो वी बेल्ट पूरा निकाला है, अभी चेक कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, काफ़ी समय के बाद इन्होंने फाइंड आउट किया है 2 बेरिंग गया हुआ है, अल्टरनेटर का बेरिंग गया हुआ है और एक कंप्रेसर का बेरिंग गया हुआ है। इन्होंने बोला कि ये पानी की वजह से होता है, बट मैं गाड़ी लिया है तब से इंजन वेब को वॉशिंग करता हूँ, ऐसा नहीं कि नहीं करता हूँ। बट ये अभी मेरी गाड़ी को हो चुके हैं करीब 10 साल, तो हो सकता है। तो अभी इन्होंने काम स्टार्ट कर दिया है। सबसे पहले अल्टरनेटर को ओपन कर रहे हैं। आज का मौसम देखो काफ़ी बढ़िया है। तो फ्रेंड्स, अभी अल्टरनेटर को पूरा निकाल दिया है, ये देखो। मुझे हाथ में जो नॉइज़ है वो महसूस हो रहा है, हाथ में हल्का हल्का जर्किंग मुझे वाइब्रेट हो रहा है। इससे ही पता चला कि बेरिंग गया हुआ है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अभी ये अल्टरनेटर का बेरिंग चेंज कर रहे हैं। उसके लिए अल्टरनेटर पूरा ओपन करना पड़ता है, बेरिंग जो इसके अंदर होती है। तो फ्रेंड्स, ये देखो अल्टरनेटर हो चुका है ओपन। ये देखो, ये है इंडक्टर कॉइल, इसको इंडक्टर कॉइल बोलते हैं। ये एक बेरिंग है और यहाँ पे एक बेरिंग है। दोनों में से कोई एक ही बेरिंग गया, बट ओपन पूरा करते तो दोनों बेरिंग चेंज करते। जैसे हमारे घर के वाटर पम्प जो होता है उसको भी जब ओपन करते तब उस टाइम में दोनों बेरिंग ही चेंज करते। तो फ्रेंड्स, ये जो बेरिंग है यहाँ पे रिप्लेसमेंट नहीं होगा, ये होने वाला है लेथ मशीन पे। तो अभी ये जो फ्रेंड है, मेरा दोस्त है, वो अभी लेथ पे लेके जा रहा है। ये देखो पैकिंग चालू है। तो फ्रेंड्स, मेरा जो अल्टरनेटर है वो लेथ मशीन से रिपेयर होकर आ चुका है, दोनों बेरिंग रिप्लेस हो चुके हैं। अभी फिक्स कर रहे हैं और फिर वी बेल्ट को लगा के चेक करेंगे कि आवाज़ बंद हुआ है कि नहीं। अगर फिर वो जो नॉइज़ है वो बंद हुआ तो फिर ठीक है, नहीं तो फिर जो उन्होंने जैसे बताया कि कंप्रेसर का भी बेरिंग गया हुआ है, क्योंकि मेरे को नहीं लग रहा है कि कंप्रेसर का बेरिंग गया हुआ है, क्योंकि मैंने कंप्रेसर के ऊपर अभी रिसेंटली काम किया था। जो अल्टरनेटर फिक्स हो चुका है, अभी वी बेल्ट को लगा रहे हैं। और फ्रेंड्स, इन्होंने सबसे पहले ये बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल निकाला था, क्योंकि वो अगर कनेक्टेड रहता तो फिर चेक इंजन लाइट आने के चांसेस होते हैं, एरर। तो ये बेटर प्रोसेस है, कभी भी नेगेटिव को पहले निकालना। तो फ्रेंड्स, मेरा जो अल्टरनेटर अभी प्रॉपरली फिक्स हो चुका है। जितने भी कनेक्शंस निकाले थे सभी कनेक्ट कर दिए। ये टोटल 2 पिन निकाले थे। उसके बाद ये जो बैटरी का कनेक्शन है वो भी लगा दिया है। अभी करते हैं कार को स्टार्ट और चेक करते हैं जो नॉइज़ है वो बंद हुआ है कि नहीं। नहीं ना, मुझे पता ही नहीं बंद कैसे।
तो फ्रेंड मेरा जो नॉइज़ है अभी बंद नहीं हुआ है, तो अभी कंप्रेसर का बेरिंग चेंज करेंगे। तो फ्रेंड्स अभी जो है कंप्रेसर का बेरिंग रिप्लेसमेंट चालू है। तो उसके लिए सबसे पहले गाड़ी को जैक पे लगा रहे हैं और जैक पे लगा के टायर को ओपन करके चेक करेंगे कि विदाउट कंप्रेसर ओपन बेरिंग चेंज होता है कि नहीं। अगर वैसे नहीं हुआ तो जैसे मैंने लास्ट टाइम पूरा ओपन किया था कंप्रेसर, उतना पूरा ओपन करना पड़ेगा। फिर अगर पूरा कंप्रेसर ओपन किया तो फ्रेंड्स गैस वगैरह सब कुछ निकल जाएगा और फिर से वो टॉपअप करना पड़ेगा, तो प्रोसेस लंबा होगा। खर्चा होता है। तो फ्रेंड्स इन्होंने कंप्रेसर तो खोल दिया है बट गैस का लाइन नहीं निकाला है और वही साइड से वो बेरिंग रिप्लेस का काम कर। अभी कूलर को लगा रहे हैं। कूलर को लगा के वो जो घूमने वाला जो व्हील है वो निकल जाएगा और बेरिंग उसके अंदर है। लॉक निकालने पड़ता है। क्या करूँ, असेंबली ये डालूँ कि बेरिंग डालूँ? तो ये देखो फ्रेंड्स, जो ये कंप्रेसर का व्हील है इसमें से पुराना बेरिंग निकल चुका है। ये देखो ये है पुराना बेरिंग और ये है नया बेरिंग। अभी नॉइज़ सुनाओ इसका। ये देखो अभी नॉइज़ सुन लो। ये जो साउंड है इससे फाइंड आउट हो रहा है कि ये बेरिंग गया हुआ है। अभी ये नया बेरिंग, ये देखो बेरिंग घूम रहा है बट नॉइज़ ज़रा भी नहीं है। तो अभी बेरिंग को फिक्स करेंगे व्हील के अंदर। वो फिटिंग जो वो उसको मैं बोला फिटिंग जो है वो देखने क्या होगा, निकालने कुछ नहीं करते पागल हो गए। काम कर लेते हैं।
टूट गया क्या? ज़्यादा टूट गया। पता नहीं क्या हुआ। बिना देखे क्या बोल सकते हैं मुझे। लगा देना। तो फ्रेंड्स मेरा जो काम है अभी पूरा कंप्लीट हो चुका है। जो एसी का कंप्रेसर खोला था उसका भी बेरिंग रिप्लेस हो चुका है। और ये देखो ये बेल्ट को भी लगा दिया है। उसके पहले अल्टरनेटर का दोनों बेरिंग चेंज हुआ है। तो ये जो मेरा गाड़ी है वो भी पूरा अभी रेडी हो चुका है। अभी चेक करते हैं जो साउंड आ रहा था वो साउंड बंद हुआ है कि नहीं बंद हुआ है। ये बारिश के आवाज़ की वजह से नहीं पता चलेगा, लेकिन फिर भी देखते चेक करते जो साउंड है वो गाड़ी के अंदर भी आ रहा था। अभी फ्रेंड्स गाड़ी को करता हूँ स्टार्ट। ये जो है पूरा रीसेट हो चुका है क्योंकि उन्होंने बैटरी का जो निगेटिव टर्मिनल है वो निकाला था। ये देखो साउंड देखो, गाड़ी स्टार्ट है, साउंड ज़रा भी नहीं है। जो अनवांटेड साउंड आ रहा था वो पूरा बंद हो गया। ये देखो अभी एसी को ऑन करता हूँ। इसके पहले तो एसी ऑफ कंडीशन में भी वो नॉइज़ आ रहा था और एसी ऑन करते तो थोड़ा सा साउंड जो है ज़्यादा आ रहा था क्योंकि कंप्रेसर का भी बेरिंग गया था। ये देखो मैं अभी एसी को स्टार्ट करता हूँ। ये देखो एसी हो चुका है स्टार्ट, फिर भी ज़रा भी कोई साउंड नहीं है। ये देखो अभी रेस करता हूँ। अभी फ्रेंड्स आपको मैं एक बार साउंड जो है बाहर से दिखाता हूँ। ये देखो साउंड देखो, पता भी नहीं चल रहा है कि गाड़ी स्टार्ट है। अभी गाड़ी को करता हूँ बंद। तो अभी फ्रेंड्स बात करते हैं खर्चे की। तो जो मेरा खर्चा हुआ है अल्टरनेटर बेरिंग रिप्लेसमेंट का, उसका हुआ है 1500 रुपया। और जो कंप्रेसर का बेरिंग चेंज हुआ है उसका खर्चा हुआ है कुछ 1700 रुपया। और उन्होंने लेबर चार्ज लिया है 500 रुपया। तो ऐसा कुछ टोटल खर्चा मेरा हुआ है 3600-700 अप्रोक्सीमेटली हुआ है। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो
फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ।